Hello everyone, welcome to my channel Desi Mama Cooks and Vlog. How's everyone doing? I hope everyone is doing good by the grace of God. तो चलें, आज मैं आई हुई थी हार्वर्ड बीच। मैंने सोचा कि ये जो प्यारे प्यारे से व्यूज़ हैं अपने नाज़रीन के साथ, अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करूं अपनी इस इवनिंग को। हमने बहुत ही फ़न किया, इट वाज सो ग्रेट। इन व्यूज़ में आप देखेंगे लाइक मॉल, ये है हार्वर्ड बीच का एरिया कहलाता है। ये एरिया न्यूयॉर्क में है। तो चलें देखते हैं। तो यहाँ पे स्टारबक्स है, स्टारबक्स के साथ ही एक ब्यूटीफुल सी लेक है। लेक के व्यूज़ के बाद आप थोड़ी देर बाद आप देखेंगे एक पार्किंग लॉट जो कि यहाँ इसी नेबरहुड में है। एक ही अच्छा सा मॉल। बहुत ही विंटर चल रही थी और बहुत ही क्यूट सा व्यू लग रहा था, तो मैंने सोचा चलें ये उसको ज़रूर शेयर करूं।